वो गाय चर रहे हैं, हम सब्जी लेके आए हैं। दोस्तों हमको जो सब्जी मंडी से मिलता है वो, इसलिए उनको ढूंढना पड़ता है, तो मिल जाती है, खिला देते हैं वहीं। दोस्तों ये हमारी गाय जो सब्जी वगैरह लेके आते हैं हम लोग। अगर आपको वीडियो खिलाने की अच्छी लगी हो तो लाइक कर दें, कमेंट में जय श्री राम लिखें।